ठीक है, और जो दर्द है वो यहाँ से ही जाता है ना पैर में? ठीक है। बिल्कुल ढीला, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, और करवट इधर। ढीला, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। बिल्कुल सीधे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सीधे। अब करवट लेके उठो और थोड़ा सा चल के दिखाओ। कैसा लगा? बढ़िया। पेशेंट है हमारे पास मुरादाबाद से, इनको L4-5 S1 डिस्क स्लिप है, और ये पिछले 1.5 साल से है ना आपको? 4-14 साल से। 4 साल से, पिछले 4 साल से इनको दिक्कत है। और जब ये हमारे पास आए थे तब सीवियर वाला पेन था, बहुत ज़्यादा पेन था। अभी हमने ट्रीटमेंट किया है, जानते हैं क्या था और अभी ये कैसे हैं। सर 4 साल से थी मुझे दिक्कत यूँ। ओके, क्या परेशानी होती थी? परेशानी होती थी मतलब सोता था, सोने में, चलने में, बैठने में, हर चीज़ में तकलीफ होती थी। अच्छा अच्छा। जब रात को सुबह को सोकर उठता था तो टांग मतलब पूरी अकड़ जाती थी, जैसे किसी चीज़ से बांध दी। कोई काम करने का ही ना था, ऐसे मान लो। अच्छा, कोई भी काम नहीं होता था। ठीक है। हाँ, चलता था तो थोड़ी बहुत दूर चला, उसके बाद में तकलीफ होनी चालू हो जाती थी। अच्छा अच्छा। तो कभी दिखाया नहीं किसी को आपने? दिखाया था मैंने, वैसे दवाइयाँ खाई थी, कई बड़े बड़े हॉस्पिटलों में भी गया मैं, मतलब जहाँ पे भी गया मतलब दवाई देते रहते हैं ऐसे ही। क्या कहते थे वो? वो लोग ये कहते थे जब दवाई खावा तो आराम रह थी। मैं वहाँ पे गया था कोसमोस में, तो उन्होंने तो ऑपरेशन के लिए बोलता था। अच्छा, उन्होंने ऑपरेशन के लिए बोला था। कोसमोस में आप गए तो उन्होंने ऑपरेशन के लिए बोला? ऑपरेशन के लिए बोलते था। ठीक। और किसी ने नहीं बोला ऑपरेशन के लिए? ना, और किसी ने ऑपरेशन के लिए नहीं बोला था, वैसे दवाई देते रहते वो लोग जो दवाई देते थे मुझे, तो अच्छा, दवाई ये से बताओ, जैसे आप बता रहे हो कि आपने इतनी दवाइयाँ खाई, तो क्या लगा आपको दवाइयों से? दवाई से तो कुछ भी ना हुआ, कोई आराम बस बस इतना आराम में खावा था, और बस मान लो 2 घंटे 4 घंटे 5 घंटे आराम रहा, उसके बाद में फिर वही दिक्कत। उसके बाद फिर वही दिक्कत? हाँ, वही दिक्कत।
ठीक है। अच्छा ये बताओ, जब हमारे पास आए थे आप तब क्या क्या दिक्कत हो रही थी? जितनी दिक्कतें मैंने बताई सारी दिक्कत हो रही थी ये वाली। सीवियर वाला कमर में दर्द था? हाँ कमर में दर्द था, टांग में, हाँ सुन्नी वगैरह थी, सब कुछ था। हमें कैसे ढूंढा आपने? यूट्यूब पे देख ढूंढा था मैंने। यूट्यूब पे देखा? जी। ठीक है। अब कैसा लग रहा है आपको हमारे लिए? अब तो ऐसा मान लो ट्रीटमेंट से तुम्हारा इतना फ़ायदा है, मैं सो भी बढ़िया रही हूँ, काम भी कर रही हूँ मैं अपना, थोड़ा मेहनत का काम भी कर रही हूँ मैं अपना। मान लो कोई तकलीफ दिखाई नहीं दे रही है, कभी कभी मतलब हल्का फुल्का दिखाई देता है, वैसे कोई तकलीफ दिखाई नहीं दे रही है। पहले इतना ज़्यादा पेन था कि सो नहीं पा रहे थे? ना नींद नहीं आती थी बिल्कुल भी। नींद नहीं आती। ठीक है। अच्छा ऐसे लोग जो आपकी तरह हैं उस सालों से दवाई खा रहे हैं, उनके लिए क्या कहना चाहोगे आप? उनके लिए कहना चाहूँगा बस जो भी लोग दवाई खा रहे हैं बस अपने यहाँ पे आएँ और अपना ट्रीटमेंट कराएँ। जैसा कि आपने देखा, पेशेंट को 4 साल से दिक्कत थी। L4-5 डिस्क स्लिप होने की वजह से कमर के साथ इनको पैरों में दर्द था। काफ़ी डॉक्टर्स को इन्होंने दिखाया, सभी ने इनको सर्जरी के लिए बोला है। हमारे पास 5 से 6 दिन का ट्रीटमेंट हुआ है और ये 70% ठीक है। अगर आपको भी यही दिक्कत है और आपको भी सर्जरी के लिए बोला गया तो आप दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ में रमज़ान के इस मुबारक महीने में हमारे यहाँ पर कंसल्टेंसी बिल्कुल फ्री है और ट्रीटमेंट पर भी 20% ऑफ रहेगा। अगर आप इंडिया के किसी भी कोने से आते हैं ट्रीटमेंट के लिए तो यहाँ पर रहने के लिए बिल्कुल फ्री मिलेगा, उसका कोई भी चार्ज नहीं होगा। सो अगर आपको यही दिक्कत है और सर्जरी के लिए बोला गया है तो आप अपना अपॉइंटमेंट ले सकते हैं हमारे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पर।